दिल्ली पुलिस ने हफ़्ते के रोज इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का जम्मू कश्मीर में तशद के मुतालिक मनी लॉन्ड्रिंग के दस दफात के तहत लश्कर तैयबा के मुखिया हाफिज़ सईद, कश्मीरी तजारत दार अहमद शाह वताली, अलहदगी पसंद अलताफ़ अहमद शाह और फंटूस और इमारत के तजारत दार नवल कपूर के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है ईडी के ख़ूसी वकील नीतीश राना ने कौमी तहक़ीकी एजेंसी एन आई ए के खूसी अदालत में मुकदमा दायर किया जिसमें वताली को लशकर तयबा और जमात दावा के बानी हाफिज़ सही से गैर क़ानूनी तरीक़े से माली इमदाद हासिल करने का इल्ज़ाम लगाया गया है इन पैसों को हुर्रियत के लीडर और अलहदगी पसंद और पत्थरबाजों के इस्तेमाल के लिए दिया गया था वहीं नवल किशोर कपूर ने दुबई में मखफी ज़रिए से माल इकट्ठा किया जिसे वताली और उसकी कंपनी ट्राइजन फार्म और कंस्ट्रक्शन को दिया तहकीकी एजेंसी ने अपने तफ्तीश के दौरान अब तक आठ करोड़ रुपए की मिल्कियत की निशानदेही कर चुका है और पड़ोसी मुल्क के अहदेदारों और खुफिया एजेंसी से ताल्लुकात को साबित किया है